ठीक है, ये हमारी पावर आईसी हो गई। और ये पावर आईसी के अंदर हमारा बॉल का पिन है। ठीक है, अब इसमें मुझे ढूंढना है कि भाई वो रीसेट बी या सिस्टम रीसेट बी। तो कहीं ना कहीं इसमें से आप यहाँ पे सारा नाम यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आपको मैं थोड़ा सा और जूम कर लेता हूँ। आपको सारा जैसे एक्सटेल का है, AUVIN है, ये सब अलग अलग आपके सप्लाई है। अब इसमें मुझे क्या ढूंढना है, रीसेट बी या सिस्टम रीसेट बी। तो आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है ढूंढने में, एक एक करके देखना है। तो आपको इधर कहीं पे होगा, हाँ ये देखो यहाँ पे सिस RST यानी सिस्टम रीसेट बी, ये आपका वो पॉइंट है जिसकी हम बात कर रहे थे। ठीक है, तो इस पॉइंट पे हमें क्या करना है, क्लिक करना है। इस पॉइंट पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। अब देखो कि ये पॉइंट आपका कहां पे जा रहा है। सीपीयू में जा रहा है। तो क्या बीच में कहीं पे कुछ नहीं है? अगर बीच में कहीं कुछ नहीं है तो इंटरनल यानी लाइन में स्क्रैच करनी पड़ेगी, नहीं तो कहीं ना कहीं कंपोनेंट कुछ ना कुछ तो होगा ही होगा। तो फिर से एक बार मैं आपको दिखाता हूं। ये यहाँ पे देखिए कैप लगा हुआ है। ठीक है, मैं थोड़ा इसको जूम करता हूँ। ये देखिए इस पे भी आपको लिखा हुआ है सिस रीसेट बी। तो इस कैप पे आपको वोल्टेज चेक करनी है। अब ये आपको पता होना चाहिए कि ये वोल्टेज कब आएगी और ये कितनी आएगी। यहाँ पे जो आपको वोल्टेज बनेगी वो आपको बनेगी 1.8, ये वोल्टेज बनेगी। जब आप चार्जर लगाएंगे फोन के अंदर और फोन में चार्जर लगाने के बाद 1.8 या 1.7 समथिंग बन जाता है वोल्टेज। और ये वोल्टेज अगर आपका स्टेबल है, स्टेबल का मतलब रुका हुआ है सेम वोल्टेज पे, तब आपको समझ जाना है कि आपकी पावर आईसी फुल्ली फंक्शन में है। फुल्ली फंक्शन इन द सेंस कि वो पूरी बक बना रही है, उन बक के द्वारा एलडीयूज आपके बन रहे हैं, ये सारा चीज आपका क्लियर है। और उनके अगर उसमें बक एक्सटर्नल बक कन्वर्टर लगा हुआ है, वो भी आपके ओके प्रॉपर वर्किंग में है, तभी ये वोल्टेज आपका पूरा स्टेबल हुआ है। और अगर ये एक वोल्टेज आपने चेक कर लिया और ये वोल्टेज आपका बन गया, मतलब कि आपका पावर सेक्शन वाला जो लाइन है पूरा आपका बिल्कुल क्लियर है, आपका ओके है। आपको आगे में काम करना है या किसी और में प्रॉब्लम है, वहां पे आपको काम करना है। तो ये एक आसान तरीका है कि आप किसी भी डेड फोन को आसानी से सिर्फ एक सप्लाई के द्वारा, एक पॉइंट के द्वारा या एक टिप्पी के द्वारा आसानी से आप चेक कर सकते हैं और ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि मुझे काम पावर आईसी में करनी है, बक कन्वर्टर में करनी है, एलडीओ में करनी है या नहीं करनी है, या मुझे कहाँ करना है। ये सबसे एक रामबाण आपका इलाज हो गया। ठीक है,